दिवसांपूर्वी पावसानं राजस्थानमधून परतीच्या प्रवासाला सुरुवात केली आहे पण उत्तराखंड मध्ये अजूनही पावसाचा कहर सुरूच आहे उत्तराखंडच्या चामोलीमध्ये ढगफुटी झाली आहे या ढगफुटीमुळे घरच्या घरं वाहून गेली आहेत सतरा जणांनी प्राण गमावले तर अनेक जण बेपत्ता आहेत चामोलीमधील ढगफुटीचा आढावा घेऊयात या रिपोर्ट मधून मातीचे ढिगारे दबलेली घर उधाणलेल्या नद्या देहरादून मधील ढगफुटीतून सावरलं नाही तोच आणखी एक अस्वानी संकट कोसळलंय चमोलीच्या नंदानगर भागात ढगफुटीनं तुफान कहर केलाय ढगफुटीनंतर नंतर बचाव कार्य जोमानं सुरू आहे पण या संकटातून सावरताना इथल्या लोकांचा सा कस लागतोय इस समय हम नंदानगर के उस क्षेत्र में है जहां देर रात लगभग डेढ़ बजे बादल फटने की घटना हुई और उसके बाद आप लोग देख सकते हैं ये पूरा जो पहाड़ है जहां से वो बादल फटा है और इस बादल फटने के बाद जो मलबा था वो पूरे लोगों के घरों में आ गया और आप देख सकते हैं जहां पे लोग खड़े हैं ये मलबे का ढेर नहीं हुआ करता था यहाँ पर लोगों के घर हुआ करते थे और जब मलबा आया तो पूरे जो घर हैं वो मलबे में तब्दील हो गए आप देख सकते हैं कि जब यहाँ पर अभी तक पूरे क्षेत्र में आज लोग लापता बताए जा रहे हैं आप इस तरफ देख सकते हैं कि एन डी लोकल जो लोग हैं वो लगातार यहाँ पर रेस्क्यू और बचाव कार्य में जुटे हुए हैं और लोगों को खोजने का काम कर रहे हैं यहाँ अभी तक एक शव यहाँ पे बरामद हो चुका है जो स्थानीय लोगों ने देखा और उस शव यहाँ पे रखा गया है और क्योंकि नं, नंत्रयाग से नंदानगर तक का जो सड़क मार्ग है वो पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हुआ है तो कहीं ना कहीं आपदा और राहत कार्य इसमें प्रभावित हो रहा है पूरे क्षेत्र के लिए पूरा दहशत का माहौल बना हुआ क्योंकि लंबे समय से जिस तरह से बारिश हो रही है वह कहीं ना कहीं लोगों की चिंता बढ़ा रही है ढग फुटी सत्रह जन से मृतदेह सापड़ वीस जन जख्मी चौदह जनता शोध घो एनडीआरएफ से जवान न थामता मदद करता है मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ही ढगफुटी जागा की पहा है दो तो सौ से भी ज्यादा लोग कल की जो रात की आपदा चमोली जनपद में आई है उससे प्रभावित हुए वहाँ पर सभी बचाव करने वाले दल पहुँच गए हैं एसएसपी प्रातःकाली वहाँ के लिए चल दिए थे और भी अन्य जो जो लोग घायल हैं उनको आ, कुछ लोगों को वहाँ पर अस्पतालों में पहुँचाया गया है और जो गंभीर रूप से घायल हैं उनके लिए क्योंकि मौसम का इंतज़ार कर रहे थे और अभी एक विंडो मिल गई है तो उनको तत्काल वहाँ से आ, एम्स शिफ्ट किया जा रहा है एक बच्चा भी है इसके सर में चोट लगी हुई है और अभी भी कुछ लोग वहां पर जो घरों में ही फंसे हुए हैं उनको निकाले जाने की कार्यवाही की जा रही है दोनच दिवसांपूर्वी देहरादून मध्ये सुद्धा अशीच काहीशी परिस्थिती होती देहरादूनच्या सहस्त्रधार मध्ये झालेल्या ढगफुटीत तेवीस जणांचा मृत्यू झालाय सलग दोन दिवस इथे बचाव कार्य सुरू आहे जस जसे ढिगारे उपसले उपतले जातात तस तसे मृतदेह हाती लागत आहे देहरादून मसुरीमध्येही ढगफुटी झाली आहे ढगफुटीमुळे रस्ते वाहून गेलेत संपूर्ण देहरादूनमध्ये पावसामुळे हाहाकार माजला आहे राजस्थानमधून पावसानं परतीचा प्रवास सुरू केला आहे पण उत्तर भारतातील अनेक राज्यांमध्ये पाऊस पूर्ण क्षमतेनं कोसळतोय इथे पाऊस परतीच्या वाटेवर कधी निघणार याचीच सर्वांना प्रतीक्षा लागली आहे ब्यूरो रिपोर्ट एनडीटीवी मराठी